हेलो डियर स्टूडेंट्स, जेके कैरियर इंस्टीट्यूट की बोर्ड सीरीज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में बात किया था कि आज हम लोग बात करेंगे अपने ऐसे टॉपिक्स के बारे में जो हमारे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम था क्या? फोटो इलेक्ट्रिक इफ़ेक्ट। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ ऐसे क्वेश्चंस के बारे में जो कि हमारे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। और ये कैसे क्वेश्चन है? हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं जो कि हमारे 1 नंबर में पूछे जाते हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, ठीक है। जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में बात किया था कि हम लोग सबसे पहले यहीं से अपने उसकी शुरुआत करेंगे, ठीक है, क्वेश्चंस की। तो सबसे पहले हम लोग जो क्वेश्चंस होंगे वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे हमारे, ठीक। तो सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो कौन सा क्वेश्चन है? इसमें द इलेक्ट्रॉन इजेक्टेड फ्रॉम मेटल सरफेस ड्यू टू इफेक्ट ऑफ लाइट आर कॉल्ड। यानी कि इसमें बोल रहा है कि अगर एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, अगर एक इलेक्ट्रॉन है किसी लाइट सोर्स द्वारा किसी मेटल सरफेस से क्या हो रहा है? इजेक्ट हो रहा है, तो उस इलेक्ट्रॉन को क्या बोलेंगे? ठीक, यानी कि अगर कोई लाइट रे किसी मेटल सरफेस पर पड़ती है, ठीक है, तो उससे क्या होता है? इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता है। इलेक्ट्रॉन क्या होता है? इजेक्ट होता है। उस इलेक्ट्रॉन को क्या बोलते हैं? तो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने पढ़ा होगा कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में क्या होता है? जब कोई लाइट रे किसी मेटल सरफेस पर गिरती है जिसकी फ्रिक्वेंसी क्या होती है? मैक्सिमम। जिसकी फ्रिक्वेंसी क्या होती है? मैक्सिमम। एंड वेवलेंथ क्या होती है? वेवलेंथ क्या होती है? मिनिमम। तो क्या होता है? हमारा इलेक्ट्रॉन एमिट होता है। जिस इलेक्ट्रॉन को बोलते हैं हम लोग फोटो इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं? फोटो इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। और इस इलेक्ट्रॉन के सर्किट में फ्लो होने के कारण जो करंट फ्लो होती है उसको क्या बोलते हैं? फोटो करंट। फोटो करंट। ओके स्टूडेंट्स, इसको डिनोट करते हैं हम लोग इससे, आई से। तो आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जब किसी मेटल सरफेस पर कोई लाइट रे गिरती है तो उसमें से जो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? फोटो इलेक्ट्रॉन। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन है सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन, बी है प्राइमरी इलेक्ट्रॉन, थर्ड है फोटो इलेक्ट्रॉन। तो इसमें कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा? सी ऑप्शन इज करेक्ट ऑप्शन। ओके स्टूडेंट्स, और देखिए सी ऑप्शन कैसे करेक्ट होगा, क्योंकि हमने देखा था कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के प्रोसेस में क्या होता है। देखो हमारा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कब होता है? सबसे पहले हम लोग देखेंगे हमारा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कब होता है। जब हमारी जो फ्रिक्वेंसी होती है वो क्या होनी चाहिए? मैक्सिमम। और वेवलेंथ कितनी होनी चाहिए? मिनिमम। जब ऐसी लाइट हमारी इस पे गिरेगी सरफेस पे, ठीक है, तब यहाँ से इलेक्ट्रॉन एमिट होगा। और इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो इस प्रोसेस के अंदर जो इलेक्ट्रॉन एमिट होते हैं, इन इलेक्ट्रॉन को क्या बोलते हैं? फोटो इलेक्ट्रॉन। ओके स्टूडेंट, समझ में आ रही ना आपको बात? ठीक है, चलिए अब हम लोग मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है? डी ब्रॉगली वेव ऑफ मूविंग पार्टिकल डज नॉट डिपेंड ऑन। आप लोगों ने पढ़ा होगा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में डी ब्रॉगली वेवलेंथ, ठीक है। तो डी ब्रॉगली वेवलेंथ बच्चों क्या होती है? लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन पी, और इसको क्या लिखते हैं? एच अपॉन एम इंटू वी। ये होती है हमारी क्या? डी ब्रॉगली वेवलेंथ, वेयर जहाँ लैम्डा क्या होता है? हमारा डी ब्रॉगली वेवलेंथ होती है। डी ब्रॉगली वेवलेंथ एंड पी क्या होता है? मोमेंटम। मोमेंटम होता है, ठीक है। वी क्या होती है? वेलोसिटी। एंड एच क्या होता है? प्लैंक्स कांस्टेंट। क्या होता है बच्चों? प्लैंक्स कांस्टेंट। इस प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू होती है वैल्यू
ऑफ एच क्या होती है 6.63 इंटू 10⁻⁻34 जूल सेकेंड। ये होती है हमारी प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू। तो बच्चों याद रखिएगा इसको, ठीक है, कि प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है 6.6 इंटू 10⁻⁻34 जूल सेकेंड। ओके स्टूडेंट्स, तो आपसे पूछा है कि जो हमारी डी ब्रॉगली वेव है वो किस क्वांटिटी पर डिपेंड नहीं करती है। बात समझ में आई स्टूडेंट, यानी कि किस चीज़ पर डिपेंड नहीं करती है। आपको ऑप्शन दिया है मास और यहाँ पे m क्या है हमारा मास है। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पे a हमारा मास पे, b हमारा क्या है चार्ज पे, एंड d क्या है c क्या है वेलोसिटी पे, एंड d ऑप्शन है हमारा मोमेंटम पे। ठीक है, तो हम लोग इस फॉर्मूले में देखेंगे कि कौन सी क्वांटिटी है जो हमारी इस फॉर्मूले में नहीं है। देखिए, जो हमारी वेव लेंथ है, ठीक है, वो किस पे डिपेंड कर रही है, जो हमारा h है इस क्वांटिटी में ये तो कांस्टेंट है। ठीक है, तो किस पे डिपेंड करेगी मास और वेलोसिटी पे। ठीक है, यानी कि मास पे हमारी जो वेवलेंथ है वो डिपेंड करेगी। अगर किसी भी पार्टिकल का मास क्या होगा ज़्यादा होगा तो उसकी वेवलेंथ क्या होगी कम होगी, और अगर हमारी जिसकी वेलोसिटी क्या होगी कम होगी उसकी वेवलेंथ क्या होगी ज़्यादा होगी। तो नहीं, अगर इसकी वेलोसिटी क्या हो जाए तुम्हारी, ठीक है, ज़्यादा होगी तो वेवलेंथ क्या होगी उसकी कम होगी। ओके स्टूडेंट्स, तो ये होता है हमारा रिलेशन, ठीक है, मास और वेलोसिटी में, यानी कि मास पे और वेलोसिटी पे तो डिपेंड करती है, प्लस पी क्या है हमारा मोमेंटम पे भी डिपेंड करती है। लेकिन अगर हम लोग इस फॉर्मूले में पूरा देखें तो इस फॉर्मूले में हमको कहीं भी चार्ज दिखाई नहीं दे रहा है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे ये जो क्वांटिटी जो हमारी लैम्डा है, जो वेव है डी ब्रॉगली वेवलेंथ, ये हमारी किस पे नहीं डिपेंड करती है, चार्ज पे डिपेंड नहीं करती है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट रहेगा, ये वाला। तो हम बोलेंगे डी ब्रॉगली वेव डज नॉट डिपेंड ऑन चार्ज। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको ये क्वेश्चन समझ में आया, ठीक है। तो आइए अब हम लोग पढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, तो देखिए अपनी स्क्रीन पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोल रहा है द फॉर्मूला ऑफ काइनेटिक मास ऑफ अ मूविंग फोटोन। हमसे बोल रहा है जो फॉर्मूला बताइए किसका, काइनेटिक मास का, ठीक है, मूविंग फोटोन के लिए। यानी कि जब कोई फोटोन मूव करता है तो उसके पास क्या होता है काइनेटिक मास। फोटोन क्या होता है भैया, मासलेस पार्टिकल होता है। फोटोन क्या होता है स्टूडेंट्स, एक मासलेस पार्टिकल होता है जिसका रेस्ट मास क्या होता है, 0 होता है। ये याद रखिएगा, रेस्ट मास ऑफ फोटोन इज 0, ठीक है। और जिस भी पार्टिकल का रेस्ट मास 0 होता है उस पार्टिकल को बोलते हैं हम लोग क्या, मासलेस पार्टिकल। उस पार्टिकल को क्या बोलते हैं, मासलेस पार्टिकल। बट जब ये पार्टिकल किसी वेलोसिटी से मूव करते हैं, ठीक है, तब इनके पास कुछ ना कुछ मास आ जाता है। और ये जो पार्टिकल्स होते हैं हमारे, ये हमेशा किस स्पीड ऑफ लाइट से मूव करते हैं, यानी मूविंग विद स्पीड ऑफ लाइट। यानी कि ये जो हमारे पार्टिकल हैं ये हमेशा किससे मूव करते हैं, लाइट की स्पीड से मूव करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो आपसे ये पूछ रहा है काइनेटिक मास, यानी कि जब इनके पास ये जब मूव करेंगे तो इनके पास क्या होता है, मास होता है। उस मास को बोलते हैं काइनेटिक मास, और उस काइनेटिक मास का फॉर्मूला क्या होगा ये हमसे पूछा जा रहा है। तो हम जानते हैं कि जो हमारी फोटोन होती है, ठीक है, उस फोटोन की एनर्जी E इक्वल टू एच न्यू या फिर hc/λ होती है। बात समझिए, ये हमारी क्या होती है, एनर्जी ऑफ वन फोटोन। यानी वन फोटोन की जो एनर्जी होती है वो कितनी होती है, ठीक है, एच न्यू या फिर hc/λ, वेयर लैम्डा क्या होता है, वेवलेंथ, ठीक है, वेवलेंथ, और न्यू क्या होती है हमारी फ्रीक्वेंसी, ठीक है,
और c स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है, स्पीड ऑफ लाइट, ठीक, और s तो आप लोग जानते ही हैं क्या होता है, प्लैंक कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू क्या होती है 6.63 इंटू 10⁻⁻34 जूल सेकेंड। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पे हमारा एनर्जी E बराबर एच न्यू होता है। और हम लोग एक फॉर्मूला और जानते हैं क्या, आइंस्टीन्स मास एनर्जी रिलेशन क्या होता है, E बराबर mc²। कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसके बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे ना स्टूडेंट्स, ठीक है। तो E बराबर mc², ये क्या होता है, एनर्जी मास रिलेशन होता है, जहाँ c स्पीड ऑफ लाइट, m क्या होता है, मास ऑफ द पार्टिकल, और E क्या होती है, एनर्जी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो E बराबर ये होता है और E बराबर ये होता है। इसको मान लिया हमने क्या, इक्वेशन नंबर सेकंड, इसको मान लिया इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब यहाँ पे स्टूडेंट्स हम लोग देखेंगे इन दोनों इक्वेशन को जब हम लोग इक्वेट करते हैं, इक्वेटिंग इक्वेशन, जब इन दोनों इक्वेशन को हम लोग क्या करते हैं, इक्वेट करते हैं, यानी फर्स्ट इक्वल टू सेकेंड, तब क्या होता है, हमारा आता है mc² इक्वल टू hc/λ, ठीक है। यहाँ से क्या होता है, एक c से एक c कैंसिल हो जाता है और m इक्वल टू h/c आ जाता है, जहाँ पे mc क्या होता है, काइनेटिक मास होता है, क्या होता है, काइनेटिक मास, जहाँ m क्या होता है, काइनेटिक मास होता है। तो यहाँ पे काइनेटिक मास का फॉर्मूला क्या निकल के आया, h/c⁻। तो देखते हैं हम लोग अपने ऑप्शंस में क्या ऑप्शन दिए हुए हैं। हमारे जो ऑप्शन दिए हुए हैं वो दिया है h/λ, h/e, या फिर h/e या h/c⁻। तो हम लोग देखेंगे हमारा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। ऑप्शन नंबर डी इज करेक्ट ऑप्शन, ठीक है, जैसा कि अभी हमने प्रूफ करके बताया और सारी चीज़ें बताई, ठीक है, कैसे क्या होता है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा, और अगर बोर्ड एग्जाम में आया या फिर किसी एग्जाम में आया तो आप उसको कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है भैया, देखते हैं, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है द वर्क फंक्शन, ठीक है, बोल रहा है द वर्क फंक्शन ऑफ अ मेटल इज hc/λ0, यानी कि एक मेटल सरफेस है, एक मेटल है जिसका वर्क फंक्शन यानी फाई, वर्क फंक्शन को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, फाई, ये दिया हुआ है hc/λ0, ठीक है, या फिर इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, h/0 भी लिख सकते हैं। बात समझ में आई। ये वर्क फंक्शन दिया हुआ किसका, मेटल सरफेस का, मेटल सरफेस का। और भाई आप लोगों को वर्क फंक्शन मैं बता देता हूँ क्या होता है, वर्क फंक्शन किसे कहते हैं, ठीक है। तो वर्क फंक्शन क्या होता है, किसी मेटल में से, किसी मेटल से इलेक्ट्रॉन को, ठीक है, इजेक्ट करने के लिए, किसी मेटल में से इलेक्ट्रॉन को एमिट करने के लिए जितनी मिनिमम एनर्जी की नीड होती है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, वर्क फंक्शन बोलते हैं। इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसको फाई से डिनोट करते हैं, और इसका फॉर्मूला होता है hc/λ0 या फिर h/0। यहाँ पे आप लोग ने न्यू और लैम्डा तो भैया देखा था कि न्यू फ्रिक्वेंसी होती है और लैम्डा क्या होता है, वेवलेंथ होती है। लेकिन यहाँ पे न्यू नॉट और लैम्डा नॉट क्या है, आप लोग इससे कंफ्यूज हो रहे हैं ना। लेकिन नहीं, आप लोग ने अगर चैप्टर पढ़ा होगा तो आप लोगों को पता होगा ये क्या है भैया, ये तुम्हारा और कुछ नहीं है, बस इसके आगे एक वर्ड और लग जाता है जिसको क्या बोलते हैं, थ्रेशोल्ड। कौन सा वर्ड लगता है, थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी। न्यू नॉट को हम लोग क्या बोलते हैं, है ये वही फ्रिक्वेंसी, लेकिन इसका केवल नाम चेंज कर दिया गया, इसको बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी। क्या बोलते हैं, थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी। और लैम्डा नॉट को बोलते हैं बच्चों थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, ठीक है। अब आप लोग पूछे होंगे थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी और थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होती है। थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी क्या होती है, वो मिनिमम फ्रिक्वेंसी, ठीक है, वो मिनिमम फ्रिक्वेंसी जिस फ्रिक्वेंसी की लाइट,
ठीक है, किसी मेटल सरफेस पर पड़ने से उससे क्या हो जाए, हमारे इलेक्ट्रॉन एमिट हो जाए, यानी कि वो मिनिमम फ्रिक्वेंसी जिसकी लाइट किसी मेटल सरफेस पे पड़ने पर हमारे इलेक्ट्रॉन क्या हो जाए, एमिट हो जाए, उसको बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी। तो बच्चों समझ में आया। नेक्स्ट हमारे थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होती है, वो मैक्सिमम वेवलेंथ की लाइट जो किसी मेटल सरफेस पे पड़ते ही इलेक्ट्रॉन उससे क्या हो जाए, एमिट हो जाए, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ बोलते हैं। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पे जो थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी होती है वो क्या होती है, मिनिमम फ्रिक्वेंसी होती है, और थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होती है, मैक्सिमम वेवलेंथ होती है। यानी कि जो फ्रिक्वेंसी, जिस फ्रिक्वेंसी की लाइट अगर गिरे मेटल सरफेस पे, वो फ्रिक्वेंसी इस फ्रिक्वेंसी से क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए। अगर इससे कम हुई, यानी थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी से कम हुई, तो हमारी जो इलेक्ट्रॉन है वो एमिट नहीं होगा। अगर लैम्डा जो है वो क्या होना चाहिए, इससे कम होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा हुआ, यानी कि किससे, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से अगर ज़्यादा हुआ, तो हमारा जो इलेक्ट्रॉन है वो एमिट नहीं होगा। तो आपसे क्या पूछा जा रहा है, अगर किसी भी मेटल का वर्क फंक्शन ये है, ओके स्टूडेंट्स, आपसे पूछा जा रहा है अगर किसी भी मेटल का वर्क फंक्शन क्या है, Hc/λ0 है, तो लाइट ऑफ वेवलेंथ लैम्डा इज इंसिडेंट ऑन इट्स सरफेस, ठीक है, देन इसेंशियल कंडीशन, ठीक है, देन इसेंशियल कंडीशन फॉर द इलेक्ट्रॉन टू कम आउट फ्रॉम द मेटल सरफेस, यानी कि किस वेवलेंथ की लाइट इस सरफेस, अगर लैम्डा वेवलेंथ की लाइट इस सरफेस पे गिराई जाती है, तो वो लैम्डा इस लैम्डा नॉट से किस तरीके से रिलेट करेगा, यानी कि कौन सी कंडीशन इस मेटल सरफेस, सॉरी, इसको क्या करेगी, सेटिस्फाई करेगी। यानी कि ये लैम्डा की लाइट जब गिरेगी तो इलेक्ट्रॉन कब एमिट होगा, जब आपको ऑप्शन क्या क्या दिया हुआ है, ए ऑप्शन दिया हुआ है लैम्डा इज ग्रेटर देन इज इक्वल टू लैम्डा नॉट, बी ऑप्शन आपको दिया हुआ है, ठीक है, लैम्डा इज ग्रेटर देन इज इक्वल टू 2 लैम्डा नॉट, ठीक है, एंड सी का दिया हुआ है लैम्डा इज लेस देन इज इक्वल टू लैम्डा नॉट, एंड डी ऑप्शन आपको क्या दिया हुआ है, लैम्डा इज लेस देन इज इक्वल टू 2 लैम्डा नॉट, ठीक है। तो आपको जैसा कि मैंने अभी बताया कि थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी और थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होती है, वो मैक्सिमम वेवलेंथ होती है जिससे, ठीक है, वो मैक्सिमम वेवलेंथ होती है जो किसी मेटल सरफेस पर पड़ते ही इलेक्ट्रॉन को क्या कर देती है, एमिट कर देती है। यानी कि अगर हम लोग लैम्डा वेवलेंथ गिरा रहे हैं तो उस लैम्डा की वैल्यू इस वेवलेंथ से क्या होनी चाहिए, या तो कम होनी चाहिए या तो उसके इक्वल होनी चाहिए, ठीक है। अगर कम होगी या इक्वल भी होगी तो क्या होगा, वो इलेक्ट्रॉन एमिट कर देगी, लेकिन अगर ज़्यादा हुई, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन एमिट नहीं करेगी। तो यहाँ पे देखो क्या दिखा रहा है, फर्स्ट ऑप्शन लैम्डा इज ग्रेटर देन इज इक्वल टू लैम्डा नॉट, यानी लैम्डा की वैल्यू बराबर तो हो सकती है लेकिन उससे बड़ी नहीं हो सकती, यानी इसका ऑप्शन क्या होगा, इनकरेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट बी हम लोग देखेंगे, लैम्डा इज ग्रेटर देन इज इक्वल टू 2 लैम्डा नॉट, ये भी ऑप्शन क्या होगा हमारा, इनकरेक्ट होगा, ठीक है। अब हम लोग सी ऑप्शन देखेंगे, लैम्डा इज लेस देन इज इक्वल टू लैम्डा नॉट, लैम्डा की वैल्यू हमने क्या बताया, लैम्डा से छोटी हो सकती है या फिर उसके बराबर हो सकती है, तो सी ऑप्शन इज करेक्ट ऑप्शन, हमारा सी ऑप्शन क्या होगा, यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। यानी कि अगर लैम्डा की वैल्यू लैम्डा नॉट से छोटी हुई, यानी हमारी थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से छोटी हुई या उसके बराबर हुई, तो इलेक्ट्रॉन एमिट हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा, यानी ये रिलेशन हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके स्टूडेंट्स, तो आइए हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अगर आपको यह क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ रहे हों, ठीक है, तो आप लोग हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसे अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार हमारे चैनल में जुड़े हुए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो आइए हम लोग बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमसे बोल रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन, डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ अल्फा पार्टिकल, ठीक है, एक्सेलरेटेड बाय पोटेंशियल डिफरेंस v इज, आपसे बोला जा रहा है एक अल्फा पार्टिकल है, एक अल्फा पार्टिकल है जिसको v पोटेंशियल डिफरेंस से, ठीक है, v पोटेंशियल डिफरेंस से क्या किया जा रहा है, एक्सेलरेट किया जा रहा है,
ठीक है। v पोटेंशियल डिफरेंस से उसको एक अल्फा पार्टिकल को क्या किया जा रहा है, एक्सेलरेट किया जा रहा है, तो उसकी वेवलेंथ क्या होगी। ओके स्टूडेंट्स, तो उसकी वेवलेंथ क्या होगी ये हम लोग बात करेंगे। तो हमको पता है कि अगर कोई q चार्ज को किसी v पोटेंशियल डिफरेंस से एक्सेलरेट किया जाता है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, qv, यही तो होती है, ठीक। उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, qv। और हमने देखा हुआ है कि किसी भी चार्ज पार्टिकल के लिए जो हमारी वेवलेंथ होती है, डी ब्रॉगली वेवलेंथ, उसका रिलेशन होता है h/√2m q इंटू v, ठीक है, q इंटू v। यहाँ पर चार्ज की जगह पर क्या है हमारा, अल्फा पार्टिकल है। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ चार्ज की जगह पर क्या है हमारा, अल्फा पार्टिकल है। तो अल्फा पार्टिकल का जो चार्ज होता है वो 2 इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर होता है, ठीक है स्टूडेंट्स, ये हम लोग जानते हैं। और अल्फा पार्टिकल का मास भी हमें पता है, अगर नहीं पता है तो आप लोग देखिए, अल्फा पार्टिकल का जो मास होता है वो 6.64 इंटू 10⁻⁻27 kg होता है। कितना होता है, 6.64 इंटू 10⁻⁻27 kg। ये क्या है, मास ऑफ अल्फा पार्टिकल, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे हम लोग जब रखेंगे वैल्यू, अगर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होता है तो इसकी वैल्यू आती थी 12.27/√v, और ये वैल्यू आती है बच्चों इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। ये किसके लिए था, फॉर इलेक्ट्रॉन के लिए, ये आप लोगों ने पढ़ा होगा। लेकिन हमसे पूछ क्या रहा है, अल्फा पार्टिकल के लिए, तो अल्फा पार्टिकल का मास हमको पता है, ठीक है, क्यू भी हमको पता है, और प्लांक कांस्टेंट की वैल्यू अभी हमने बताई थी बच्चों कितनी होती है, 6.63 इंटू 10⁻⁻34 जूल सेकेंड। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हम लोग वैल्यू रखेंगे, सारी वैल्यू रखते हैं। चलिए इधर आते हैं, सारी वैल्यू रखते हैं। तो लैम्डा इक्वल टू 6.63 इंटू 10⁻⁻34 अपॉन, यहाँ पे जब हम लोग रखेंगे √2 इंटू 6.64 इंटू 10⁻⁻, कितना 27 मास ऑफ अल्फा पार्टिकल, और इंटू चार्ज कितने बराबर होता है, 2 इलेक्ट्रॉन के, तो 2 इंटू 1.6 इलेक्ट्रॉन पे चार्ज, 1.6 इंटू 10⁻⁻19 इंटू √v, ठीक है, ये आ गया। अब जब हम लोग इस न्यूमेरिकल वैल्यू को सॉल्व करते हैं तो इस पूरी वैल्यू का जो आंसर आता है वो आता है 0.101, ठीक है, अपॉन √v, और ये वैल्यू आती है हमारी किसमें, एंगस्ट्रॉम में। किसमें आती है, एंगस्ट्रॉम में। यहाँ पे भी हम लोग क्या करेंगे, एंगस्ट्रॉम लिखेंगे। वो हमारी एनर्जी होती है जो किसमें आती है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है। यहाँ पे लैम्डा क्या होता है, एंगस्ट्रॉम में, क्योंकि हमसे बात किसकी कर रहा है, वेवलेंथ की। तो यहाँ पे वेवलेंथ किसमें होती है, एंगस्ट्रॉम में होती है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन हो जाएगा सी, ऑप्शन नंबर सी हमारा इस क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको समझ में आया कि वेवलेंथ ऑफ अल्फा पार्टिकल क्या होती है, 0.101/√v। ओके स्टूडेंट्स, तो आइए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमसे क्या बोल रहा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोल रहा है अ फोटोन ऑफ एनर्जी, ठीक है, अ फोटोन ऑफ एनर्जी 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि 1 फोटोन, एक फोटोन की एनर्जी क्या होती है, hν या फिर hc/λ, यही तो होती है एनर्जी ऑफ 1 फोटोन, 1 फोटोन की एनर्जी ये होती है। तो हमको बोल रहा है एक फोटोन है जिसकी एनर्जी कितनी दी हुई है, 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कितनी दी हुई है बच्चों, 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। इंसिडेंट ऑन अ मेटल सरफेस, ठीक है, एक मेटल सरफेस पर एक फोटोन है जो इंसिडेंट करता है जिसकी एनर्जी 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ठीक है, और उस मेटल सरफेस का वर्क फंक्शन, ठीक है, हमको गिवन है कितना, 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक, हुज वर्क फंक्शन इज 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन एमिटेड बाय द मेटल सरफेस विल बी, यानी कि
इसमें से जब इसका वर्क फंक्शन कितना है 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट यानी 5, ठीक है, और इसको हम लोग एनर्जी कितनी दे रहे हैं इतनी, तो इसकी जो इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से इजेक्ट होगा उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, ये हमसे पूछ रहा है। तो हम लोग जानते हैं यहाँ पे आइंस्टीन की फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इक्वेशन, ठीक है, आइंस्टीन की फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इक्वेशन हम लोग क्या जानते हैं, उसने इक्वेशन दी थी कि जो एनर्जी गिरती है किसी मेटल सरफेस पे वो 2 पार्ट में डिवाइड होती है, कितने 2 पार्ट में डिवाइड होती है, ठीक है, कौन कौन से, पहला पार्ट तो हमारा वर्क फंक्शन में चला जाता है और दूसरा काइनेटिक एनर्जी में चला जाता है। ओके स्टूडेंट्स, तो हमको पता है भैया कि इसकी एनर्जी भी दी हुई है और इसका वर्क फंक्शन, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं 5 भी लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे वर्क फंक्शन में चला जाता है, दूसरा काइनेटिक एनर्जी। तो हमको दिया हुआ है इसका वर्क फंक्शन इतना है, काइनेटिक एनर्जी इतनी है, सॉरी एनर्जी इतनी है फोटोन की, और ये क्या होती थी 1 फोटोन की एनर्जी होती थी। तो काइनेटिक एनर्जी पूछा है क्या होगा, तो काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा एनर्जी ऑफ 1 फोटोन माइनस वर्क फंक्शन। जब इसको हम लोग करेंगे तो क्या आएगा, काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू एनर्जी ऑफ 1 फोटोन कितनी दी हुई है 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। जब इसको हम लोग क्या करेंगे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो काइनेटिक एनर्जी कितनी आ जाएगी 1.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ओके स्टूडेंट, तो देखते हैं हमारे ऑप्शंस क्या बोल रहे हैं। फर्स्ट ऑप्शन है इसमें 1.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बी है 1.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सी है 5.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और डी है 6.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट। हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, फर्स्ट ऑप्शन 1.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो देखा आपने इसका सॉल्यूशन, आप लोगों को समझ में आया अच्छे से, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, तब अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आई होप आप लोगों को यह सब समझ में आ रहा होगा अच्छे से। ओके स्टूडेंट्स, चलिए तो अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। द डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इक्वल मास पार्टिकल डिपेंड अपॉन द मास फॉलोइंग वे। आपसे बोला जा रहा है एक डी ब्रॉगली वेवलेंथ बताइए, ठीक है, डी ब्रॉगली वेवलेंथ, ठीक है, इक्वल मास पार्टिकल की, कोई पार्टिकल है, ठीक है, पार्टिकल्स है हमारे, उनका मास क्या है इक्वल है, इक्वल मास पार्टिकल है। इक्वल मास पार्टिकल्स का मतलब हमारे कुछ पार्टिकल्स हैं जिनका मास क्या है इक्वल है, तो उनके लिए जो डी ब्रॉगली वेवलेंथ है वो मास पे कैसे डिपेंड करेगी वो हमसे पूछ रहा है, ठीक है। यानी कि ए ऑप्शन इसमें दिया हुआ है लैम्डा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम, ठीक है, बी ऑप्शन दिया हुआ है लैम्डा इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एम, यानी कि या फिर लैम्डा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम की पावर -1 भी लिख सकते हैं, और सी इज क्या दिया हुआ है लैम्डा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, यहाँ पे क्या दिया है एम इनवर्स, और ये बी ऑप्शन दिया है एम की पावर -1/2, एंड डी ऑप्शन आपको दिया हुआ है लैम्डा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टू एम की पावर -1/2, ये आपको क्या है दिया हुआ है। ओके स्टूडेंट्स, ठीक, तो इस तरीके मतलब किस तरीके से ये मास पे डिपेंड करेगा अगर पार्टिकल का मास क्या है इक्वल है। ओके स्टूडेंट्स, तो हम लोग देखेंगे कि जो हमारी काइनेटिक एनर्जी जो हमारी लैम्डा होती है उसका फॉर्मूला काइनेटिक एनर्जी के टर्म में क्या होता है √2mk, ठीक है, के जहाँ पे क्या होता है काइनेटिक एनर्जी, लैम्डा क्या है डी ब्रॉगली वेवलेंथ, एच क्या है प्लैंक कांस्टेंट और एम क्या है मास, ठीक है। तो आपसे अगर बोला जा रहा है कि मास अगर इक्वल है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी भैया इक्वल होगी, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है एम होता है अगर v कांस्टेंट रखा जाए तो, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी एम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो अगर मास सेम तो काइनेटिक एनर्जी भी सेम, तो जो लैम्डा होगा वो क्या होगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होगा √mk, यानी इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं लैम्डा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू m की पावर -1/2, ठीक है। तो इसमें से देखेंगे हमारा कौन सा ऑप्शन सही है, ए बी सी या फिर डी। तो यहाँ पे -1/2, लैम्डा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू m रॉन्ग, लैम्डा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1/2 रॉन्ग, लैम्डा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू m इनवर्स रॉन्ग, तो ये वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इज
करेक्ट ऑप्शन। ठीक है बच्चों, तो ये हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा अच्छे से। चलिए तो अब बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है इफ ऑल फॉलोइंग पार्टिकल आर मूविंग विद सेम वेलोसिटी। आपसे बोल रहा है कुछ आपको पार्टिकल दिए हुए हैं, ऑप्शन में देखो कौन कौन से दिए हैं, बीटा पार्टिकल, प्रोटॉन, अल्फा पार्टिकल एंड न्यूट्रॉन। बोल रहा है मूविंग विद सेम वेलोसिटी। ठीक है, वो सब क्या कर रहे हैं? सेम वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं। देन पार्टिकल ऑफ मैक्सिमम मोमेंटम विल बी, यानी कि अगर ये सारे पार्टिकल यानी कि कौन कौन से, बीटा पार्टिकल, प्रोटॉन, अल्फा पार्टिकल और न्यूट्रॉन अगर सेम वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं, मूविंग विद सेम वेलोसिटी, अल्फा, ठीक है, बीटा, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन क्या कर रहे हैं? सेम वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं। तो इसमें से किसका मोमेंटम सबसे ज़्यादा होगा? तो हम लोग जानते हैं मोमेंटम का फॉर्मूला F बराबर m इंटू वी। वी को क्या रख देंगे अगर हम लोग? कांस्टेंट। ठीक है, वी क्या है? सेम सबके लिए, तो P इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू m हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो जिसका मास ज़्यादा उसका मोमेंटम भी ज़्यादा, यानी कि जिसका मास ज़्यादा उसका मोमेंटम ज़्यादा, जिसका मास कम उसका मोमेंटम कम। तो इन सारे पार्टिकल्स में हम जानते हैं सबसे ज़्यादा मास किसका होता है? अल्फा पार्टिकल का होता है, जो कि अभी मैंने बताया था कितना होता है? अल्फा पार्टिकल का होता है मास सबसे ज़्यादा, जो कि होता है 6.64 इंटू 10⁻⁻27। ठीक है, kg, 27 kg। ये क्या है? हमारा मास ऑफ अल्फा पार्टिकल, यानी इसका मास क्या होता है? सबसे ज़्यादा होता है। इसी वजह से अल्फा पार्टिकल का मोमेंटम भी क्या होगा? सबसे ज़्यादा होगा इस रिलेशन के अकॉर्डिंग। तो इस क्वेश्चन में हमारा जो ऑप्शन नंबर है, ऑप्शन नंबर सी, ऑप्शन नंबर सी इज करेक्ट ऑप्शन। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, तो आइए अब हम लोग बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। ठीक है, जो कि हमारी इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। चलिए तो अब बढ़ते हैं हम लोग आगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? अ कैथोड सरफेस हैज वर्क फंक्शन। एक कैथोड सरफेस है जिसका वर्क फंक्शन है 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी फाई कितना दिया है? 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, फॉर एमिशन ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन फ्रॉम दिस सरफेस द मिनिमम फ्रिक्वेंसी दैट इंसिडेंट लाइट मस्ट हैव इज, यानी आपसे बोल रहा है फॉर एमिशन ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द सरफेस। एक सरफेस दिया हुआ है कैथोड सरफेस। ठीक है, ठीक है, तुमसे बोल रहा है एक सरफेस है जिसका वर्क फंक्शन कितना है? 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, तो आपसे बोल रहा है इस सरफेस से इलेक्ट्रॉन को एमिट होने के लिए, इलेक्ट्रॉन को एमिट होने के लिए कितनी मिनिमम फ्रिक्वेंसी की नीड होगी, यानी कि आपसे क्या पूछ रहा है? न्यू नॉट की वैल्यू, वो मिनिमम फ्रिक्वेंसी बताइए बाबू जी। ठीक है, वो मिनिमम फ्रिक्वेंसी बताइए आप कि जिससे क्या हो, इलेक्ट्रॉन इस कैथोड सरफेस से क्या हो सके? बाहर निकल सके। ठीक है, तो आपको पता है फाई वर्क फंक्शन का फॉर्मूला फ्रिक्वेंसी के टर्म में क्या होता है? एच न्यू नॉट, और वेवलेंथ के टर्म में एच अपॉन लैम्डा नॉट। तो ये वो मिनिमम फ्रिक्वेंसी है जिससे क्या होगा? वो इलेक्ट्रॉन एग्जिट करेगा, यही आपसे पूछा हुआ है। तो न्यू नॉट इज इक्वल टू, आप लोग क्या जानते हैं? इसको इधर ले आएंगे तो फाई अपॉन एच हो जाएगा, और एच की वैल्यू आप लोग जानते हैं कितनी होती है? 6.63 इंटू 10⁻⁻34 जूल सेकेंड। ठीक, और इसकी वैल्यू क्या होती है? ये इसकी वैल्यू हमको दी हुई है 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। लेकिन बच्चा पहले आप लोग इसको ध्यान में रखिए, ये क्या है? जूल सेकेंड, और ये क्या है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट। आप लोग पेपर में ध्यान रखिएगा कि बच्चे यूनिट में बहुत गलती करते हैं, तो सबसे पहले आप यूनिट ध्यान रखिएगा। बात समझ में आई? क्योंकि न्यूमेरिकल में अगर एक भी चीज़ गलत हुई तो पूरे नंबर कट सकते हैं, लेकिन अगर एक भी चीज़ गलत नहीं हुई तो पूरे नंबर आपको
मिल भी सकते हैं, जबकि थ्योरी में ऐसा नहीं होता है। थ्योरी में अगर आपने पूरा लिखा है तो कहीं ना कहीं 1 मार्क्स कट जरूर जाता है, लेकिन अगर आपने न्यूमेरिकल में गलती नहीं की तो न्यूमेरिकल में 1 भी मार्क्स आपका नहीं कटता है। तो आप सबसे ज़्यादा यूनिट पे ध्यान रखिएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए फाई इसमें क्या दिया हुआ है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, लेकिन ये क्या दिया हुआ है, जूल सेकंड में दिया हुआ है। तो सबसे पहले इसको क्या करेंगे हम लोग, इसको भी हम लोग जूल में कन्वर्ट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो हम लोग जानते हैं 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर 1.6 इंटू 10⁻⁻19 जूल होता है। ठीक है, तो 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर कितने जूल के होगा, 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होगा 3.3 इंटू 1.6 इंटू 10⁻⁻19 जूल। यानी कि यहाँ पे कितना आ जाएगा, हमारा जो वर्क फंक्शन फाई आएगा वो आएगा हमारा कितना, 5.28 इंटू 10⁻⁻19 जूल। ओके स्टूडेंट्स, ये आ जाएगा क्या हमारा वर्क फंक्शन। ठीक है, तो यहाँ से हमको वर्क फंक्शन भी मिल गया और यहाँ से ये h की वैल्यू भी हमको पता है। यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इस मिनिमम फ्रिक्वेंसी की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो यहाँ से मिनिमम फ्रिक्वेंसी कितनी आएगी, फाई कितना है, 5.28 इंटू 10⁻⁻19 जूल अपॉन, ठीक है, 6.63 इंटू 10⁻⁻34 जूल सेकेंड। ठीक है, तो यहाँ से जो वैल्यू आएगी हमारी वो आएगी 8 इंटू 10⁻, ठीक है, 14 सेकेंड, 1/सेकेंड, इसको ये लिख सकते हैं। और 1/सेकेंड को इसकी ये यूनिट होती है, एक तो सेकेंड इनवर्स, दूसरी हम क्या लिख सकते हैं, 8 इंटू 10⁻, एक यूनिट इसकी और होती है जिसको हम लोग बोलते हैं हर्ट्ज। ठीक है, तो न्यू नॉट 8 इंटू 10⁻14 हर्ट्ज भी लिख सकते हैं इसको। ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, तो इसमें हम लोग देख लेते हैं हमारा ऑप्शन कौन सा सही है। ऑप्शन हमारा सही है ऑप्शन नंबर सी। ऑप्शन नंबर सी इज करेक्ट ऑप्शन। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, तो ये रहे हमारे आज की इस वीडियो के क्वेश्चंस। तो आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी, ठीक है, तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में क्या कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। ठीक है, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है, आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। ठीक, तो बाकी हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे और अट्रैक्टिव क्वेश्चन के साथ साथ, जो हमारे बोर्ड एग्ज़ाम में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं, हमारे बोर्ड एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर हमारे और अदर एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। ओके स्टूडेंट्स, तो तब तक के लिए आप लोग पढ़ाई करते रहिए। ठीक है, बाकी हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।